चलिए आज बनाते हैं मैगी ब्रेड रोल। सबसे पहले हम मैगी रेडी कर लेंगे। पैन पर 2 चम्मच तेल लेंगे, उसमें डालेंगे प्याज, हरा मिर्चा और लहसुन। इन सभी को सॉफ्ट होने देंगे। उसको डाल देंगे पत्ता गोभी को चलाते हुए पका लेना है। उसके बाद डालेंगे टमाटर में थोड़ा सा नमक डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हरा धनिया डाल देंगे, थोड़ा सा पानी डाल देंगे। बॉयल आने पर मैगी को डालेंगे, मैगी मसाला भी डाल देंगे और मैगी को हम गाढ़े होने तक पका लेंगे। उसके बाद एक ब्रेड लेंगे, उसको थोड़ा सा बेल लेंगे, ऊपर से टमाटर सॉस लगा लेंगे और फिर मैगी को रखेंगे और इस तरीके से रोल रोल कर लेंगे और ऊपर से जो मैदे का पेस्ट बनाए थे ना उसमें चिपका लेंगे। इसी तरीके से सभी ब्रेड को रेडी कर लेना है। उसके बाद पैन पर थोड़ा सा और तेल लेंगे और मैगी ब्रेड रोल को अच्छे से सेक लेंगे क्रिस्पी होने तक और हमारी टेस्टी सी मैगी ब्रेड रोल रेडी।